ସିନ୍ଧୁ ଯୁଦ୍ଧର ଭୟଙ୍କର ପରିଣାମ ଆପଣ ଦେଖୁଛନ୍ତି ଟିଭି ସ୍କ୍ରିନ୍ରେ ଯେଉଁ ଚିତ୍ର ଆମେ ଦେଖାଉଛୁ ତାହା ଯୁଦ୍ଧର ଭୟଙ୍କର ସ୍ଥିତିକୁ ବର୍ଣ୍ଣନା କରୁଛି କିନ୍ତୁ ବର୍ତ୍ତମାନ ସମୟରେ କଥା ହେଉଛି ଯେ ଭାରତ ପାଇଁ କ'ଣ ଅଛି ଅର୍ଥାତ୍ କ'ଣ ଭାରତ ଉପରେ ପ୍ରଭାବ ପଡ଼ିପାରେ ଭୟଙ୍କର ସ୍ଥିତିରେ ଇରାନ ଇସ୍ରାଏଲ୍ର ତିକ୍ତତା ରହିଛି ଆକ୍ରମଣ ପ୍ରତିଆକ୍ରମଣ ପରେ ସ୍ଥିତି ସଙ୍ଗୀନ ହେବାକୁ ଯାଉଛି ତିକ୍ତତା ବଢ଼ିଲେ ଭୟଙ୍କର ହୋଇପାରେ ପରିଣାମ ନିରପେକ୍ଷ ରହିବ ଯଦି ଭାରତ ତେବେ ପ୍ରଭାବିତ ହୋଇପାରେ ଭାରତ ବିଶ୍ୱ ସମେତ ଭାରତରେ ବି ତୈଳ ଦର ବୃଦ୍ଧି ହୋଇପାରେ ବୋଲି କଥା ଉଠିଲାଣି ତିକ୍ତତା ଯୋଗୁଁ ପ୍ରଭାବିତ ହୋଇପାରେ ବିଶ୍ୱ ବଜାର ଆମଦାନୀ ଓ ରପ୍ତାନୀରେ ସମସ୍ୟା ସୃଷ୍ଟି ହୋଇପାରେ ବୋଲି ମଧ୍ୟ କୁହାଯାଉଛି ଲୋହିତ ସାଗର ଦେଇ ବ୍ୟବସାୟ ଅର୍ଥାତ୍ ବ୍ୟବସାୟ ବାଧାପ୍ରାପ୍ତ ହେବ ଯୁଦ୍ଧର ପ୍ରଭାବ ମଧ୍ୟ ମଧ୍ୟପ୍ରାଚ୍ୟରେ ବି ଦେଖିବାକୁ ମିଳିପାରେ ଯେତେବେଳେ ମଧ୍ୟପ୍ରାଚ୍ୟରେ ଗୋଟିଏ ପ୍ରକାର ଯୁଦ୍ଧ ଚାଲିଛି ଏବଂ ତା'ର ପ୍ରଭାବ କ'ଣ କେଉଁ କ୍ଷେତ୍ର ରୂପରେ ପଡ଼ିବ 90 ଲକ୍ଷ ଭାରତୀୟ ମଧ୍ୟ ମଧ୍ୟପ୍ରାଚ୍ୟରେ ରହୁଛନ୍ତି ଇସ୍ରାଏଲ୍ ବି ଥିବା ଭାରତୀୟ ସୁରକ୍ଷା ଚିନ୍ତା ଅର୍ଥାତ୍ ଭାରତ ମଧ୍ୟ ଆଡଭାଇଜରି ଜାରି କରିଛି ଯଦି ଜରୁରୀ କାମ ନାହିଁ ତେବେ ବାହାରକୁ ବାହାରନ୍ତୁ ନାହିଁ ଭାରତ ମଧ୍ୟ ଆଡଭାଇଜରି ଜାରି କରିଛି କିନ୍ତୁ ବର୍ତ୍ତମାନ ସମୟର କଥା ଉଠୁଛି ଇସ୍ରାଏଲ ଇରାନ ଯୁଦ୍ଧ ବର୍ତ୍ତମାନ ସମୟରେ 2 ଦେଶ ମଧ୍ୟରେ ସୀମିତ ନାହିଁ ମୁସଲିମ ବହୁଳ ରାଷ୍ଟ୍ର ଯେଉଁମାନେ ଅଛନ୍ତି ସେମାନେ ଇରାନ ସପକ୍ଷରେ ରହିଛନ୍ତି ଅନ୍ୟପଟେ ଆମେରିକା ବ୍ରିଟେନ ମଧ୍ୟ ଇସ୍ରାଏଲକୁ ସମର୍ଥନ କରୁଛନ୍ତି ତାରି ଭିତରେ ଯେତେବେଳେ ଯୁଦ୍ଧ ହେଉଛି ଯୁଦ୍ଧର ପରିଣାମ ଭୟଙ୍କର ହେଉଛି ୟାରି ଭିତରେ ବିଶ୍ୱ ବଜାର କେତେ ମାତ୍ରାରେ ପ୍ରଭାବିତ ହେବ ତାହା ମଧ୍ୟ ଖବର ଆସି ପହଞ୍ଚୁଛି ଇରାନ ଇସ୍ରାଏଲ ଯୁଦ୍ଧର ତିକ୍ତତା ଭିତରେ ବଡ଼ କ୍ଷତି ସହିବ କି ଭାରତ ଏ ପ୍ରକାର ଆଲୋଚନା ମଧ୍ୟ କରାଯାଉଛି କାହିଁକିନା ସ୍ଥିତି ବର୍ତ୍ତମାନ ସଙ୍ଗୀନ ହେବାକୁ ଯାଉଛି ତିକ୍ତତା ବଢ଼ିଲେ ଭୟଙ୍କର ହୋଇପାରେ ପରିଣାମ ଏବଂ ଅନ୍ୟପଟେ ଯଦି ଦେଖିବା ଆଡଭାଇଜରି ମଧ୍ୟ ଜାରି କରିଛି ଭାରତ ପକ୍ଷରୁ ଅର୍ଥାତ୍ ଭାରତ ଯେତେବେଳେ ଇସ୍ରାଏଲରେ ଯେଉଁ ନାଗରିକମାନେ ରହିଛନ୍ତି ସେଥିପାଇଁ ଭାରତୀୟଙ୍କ ପାଇଁ ଆଡଭାଇଜରି ଜାରି କରାଯାଇଛି କେନ୍ଦ୍ର ସରକାର ଇସ୍ରାଏଲ ଉପରେ ଇରାନ ବ୍ୟାପକ ମିସାଇଲ ମାଡ଼ କରିଥିବାରୁ ଏବେ ଇରାନରେ ଉତ୍ତେଜନାମୂଳକ ସ୍ଥିତି ରହିଛି ଟିଭି ସ୍କ୍ରିନ୍ରେ ଯାହା ଦେଖାଉଛୁ ଆପଣଙ୍କୁ ତାହା ଭାରତୀୟ ବୈଦେଶିକ ମନ୍ତ୍ରଣାଳୟ ପକ୍ଷରୁ ଆଡଭାଇଜରି ଜାରି କରାଯାଇଛି ତେଣୁ ଭାରତୀୟମାନେ ବର୍ତ୍ତମାନ ପରିସ୍ଥିତିରେ ଇରାନ ନଯିବାକୁ କେନ୍ଦ୍ର ସରକାରଙ୍କ ପକ୍ଷରୁ କୁହାଯାଇଛି ତାଛଡ଼ା ଇରାନରେ ଯେଉଁ ଭାରତୀୟ ନାଗରିକମାନେ ଅଛନ୍ତି ସେମାନେ ସତର୍କ ଓ ସଜାଗ ରୁହନ୍ତୁ ଏବଂ ତେହରାନରେ ଥିବା ଭାରତୀୟ ଦୂତାବାସ ସହ ଯୋଗାଯୋଗରେ ରହିଥାନ୍ତୁ ବୋଲି ଆଡଭାଇଜରିରେ ସିଧାସିଧା କୁହାଯାଇଛି ମଧ୍ୟପ୍ରାଚ୍ୟରେ ଏବେ ଯୁଦ୍ଧ ସ୍ଥିତି ଗମ୍ଭୀର ହେବାର ଲାଗିଛି ମଙ୍ଗଳବାର ରାତିରେ ଇସ୍ରାଏଲ ଆକାଶରେ ଅନେକ ହାଇପରସୋନିକ ମିସାଇଲ ଦେଖିବାକୁ ମିଳିଥିଲା ଇରାନ କହିଛି ଯେ ନିକଟରେ ହମାସ ହିଜବୁଲା ଟପ୍ ନେତାଙ୍କୁ ଇସ୍ରାଏଲ ଯେଉଁଭଳି ହତ୍ୟା କରିଛି ତା'ର ପ୍ରତିଶୋଧ ନେବାକୁ ଯାହା ଚିତ୍ର ବର୍ତ୍ତମାନ ସମୟରେ ଆସୁଛି ଏ ସମ୍ପର୍କରେ ଅଧିକ ଆଲୋଚନା କରିବା ଆମ ସହଯୋଗୀ ପ୍ରଜ୍ଞା ରହୁଛନ୍ତି ପ୍ରଜ୍ଞା ଆମେ ଚିତ୍ର ମଧ୍ୟ ଦେଖୁଛୁ ଯେତେବେଳେ ବଡ଼ କଥା ହେଉଛି ଯେ ଇସ୍ରାଏଲ ଆଟାକ୍ କରୁଛି ଏ ଇରାନ ଆଟାକ୍ କରୁଛି ଇସ୍ରାଏଲ ମଧ୍ୟ ତା'ର ପ୍ରତିଶୋଧ ନେବା ପାଇଁ ଚେଷ୍ଟା କରୁଛି କିନ୍ତୁ ବର୍ତ୍ତମାନ ସମୟରେ ଆପଣ ବତାଇ ଦିଅନ୍ତୁ ଯଦି ଏ ତିକ୍ତତା ଆହୁରି ଅଧିକ ହୁଏ ତେବେ ଭାରତୀୟ ବଜାର ଉପରେ ଏବଂ ବିଶ୍ୱ ବଜାର ଉପରେ କ'ଣ କ'ଣ ପ୍ରଭାବ ପଡ଼ିବ ଦେଖନ୍ତୁ ଯଦିଓ ଯୁଦ୍ଧ ମଧ୍ୟପ୍ରାଚ୍ୟରେ ହେଉଛି ବା ପଶ୍ଚିମ ଏସିଆରେ ହେଉଛି କିନ୍ତୁ ତା'ର ପ୍ରଭାବ ଭାରତକୁ ମଧ୍ୟ କହିବାକୁ ପଡ଼ିବ ତେବେ ଏଣିକି 4-5 ମୁଖ୍ୟତଃ ଦିଗକୁ ଆଲୋଚନା କରିବା ଯେ କେଉଁ କେଉଁ କ୍ଷେତ୍ରରେ ଭାରତ ଉପରେ ପ୍ରଭାବ ପଡ଼ିପାରେ ସେ ପ୍ରଥମେ ଯଦି ଏହି ଯୁଦ୍ଧ ଆଗକୁ ବଢ଼ୁଛି କାହିଁକିନା କୌଣସି ବି ମୁହୂର୍ତ୍ତରେ ଇସ୍ରାଏଲ ଇରାନ ଉପରେ ପ୍ରତିଆକ୍ରମଣ କରିପାରେ ଆଉ ଯେଉଁଥିପାଇଁ କି ଯୁଦ୍ଧର ସ୍ଥିତି ମଧ୍ୟ ଆହୁରି ଭୟଙ୍କର କରିପାରେ ଆଉ ଯଦି ସେପରି କିଛି ହେଲା ତେବେ ଉଭୟ ଦେଶ ସହିତ ଭାରତର ଭଲ ସମ୍ପର୍କ ରହିଛି ଇରାନ ସହିତ ବି ଭଲ ସମ୍ପର୍କ ଅଛି ଆଉ ଇସ୍ରାଏଲ ସହିତ ବି ଭଲ ସମ୍ପର୍କ ଅଛି ଆଉ ଏ କ୍ଷେତ୍ରରେ ଭାରତ ସବୁବେଳେ ଶାନ୍ତିର ପକ୍ଷକୁ ହିଁ ବାଛିଥାଏ ସେ କେବେ ଯୁଦ୍ଧ ନୁହେଁ ବରଂ ଶାନ୍ତି ସପକ୍ଷରେ ରହେ ଯାହାକି ନ୍ୟୁଟ୍ରାଲ ବା ନିରପେକ୍ଷ ରହିବାକୁ ଚିନ୍ତା କରିଥାଏ କିନ୍ତୁ ନିରପେକ୍ଷ ରହିଲେ ବି ବିଶ୍ୱର ପ୍ରଭାବ ବିଶ୍ୱ ଉପରେ ଯେପରି ପ୍ରଭାବ ପଡ଼ିବ ଭାରତ ଉପରେ ମଧ୍ୟ ଏହାର ପ୍ରଭାବ ପଡ଼ିପାରେ ତେବେ ଆଉ ଗୋଟେ ଜିନିଷ ହେଉଛି ତୈଳ ଦର ବୃଦ୍ଧି କାହିଁକି ନା ଇରାନ ଆକ୍ରମଣ ପରଠାରୁ ଆଜି ମଧ୍ୟ ଦେଖିବାକୁ ମିଳୁଛି ଯେ ତୈଳ ଦର ମଧ୍ୟ ଯେଉଁ ଅଶୋଧିତ ଯେଉଁ ତେଳ ତୈଳ ଦର ରହିଛି ସିଏ ବର୍ତ୍ତମାନ ବୃଦ୍ଧି ପାଇବାରେ ଲାଗିଛି ଆଉ ଗ୍ଲୋବାଲ ମାର୍କେଟରେ ଯେମିତିକି ମୁଁ କହୁଥିଲି ଯେ ଅଶୋଧିତ ତୈଳ ଦର 4-5% ବୃଦ୍ଧି ପାଇଥିବା କଥା କୁହାଯାଉଛି ଆଉ ଯଦି ଯୁଦ୍ଧ ଆଗକୁ ବଢ଼ୁଛି ତେବେ ଏ ଦର ଆହୁରି ବଢ଼ିପାରେ ଯାହାକି ମହଙ୍ଗା ମାଡ଼ ଚିନ୍ତାଜନକ ହୋଇଯିବ ତେଣୁ ତୈଳ ଦର ବୃଦ୍ଧିର ମଧ୍ୟ ଗୋଟେ ଆଶଙ୍କା ରହୁଛି ତୃତୀୟ କଥା ହେଉଛି ଯେ ସେୟାର ମାର୍କେଟ ଉପରେ ବି ମଧ୍ୟ ଏହାର ପ୍ରଭାବ ପଡ଼ିପାରେ କାହିଁକି ନା ବିଶ୍ୱ ବଜାରରେ ବଡ଼ ଝଟକା ଗୋଟେ ଦେଖିବାକୁ ମିଳିପାରେ ଆଉ ଭାରତୀୟ ଯେଉଁ ସେୟାର ମାର୍କେଟ ରହିଛି ସେଥିରେ ବି ଗୋଟେ ପ୍ରଭାବିତ ହୋଇପାରେ ଭାରତୀୟ ସେୟାର ମାର୍କେଟ ତେଣୁ ସେୟାର ମାର୍କେଟର ବି ଗୋଟେ ଦିଗ ରହିଛି ତାପରେ ଆସିଲେ ପ୍ରବାସୀ ଭାରତୀୟମାନେ ଅଛନ୍ତି କାହିଁକି ନା ଇସ୍ରାଏଲରେ ଅନେକ ଭାରତୀୟ ଅଛନ୍ତି ତେବେ ତାଙ୍କ ଉପରେ ମଧ୍ୟ ବିପଦ ରହିଛି ସେମାନେ ରୋଜଗାର ମଧ୍ୟ ହରାଇ ପାରନ୍ତି ଏବଂ ଏପରିକି ତାଙ୍କ ଜୀବନ ପ୍ରତି ମଧ୍ୟ ବିପଦ ରହିଛି ତେଣୁ ଇସ୍ରାଏଲରେ ଯେଉଁ ବହୁ ସଂଖ୍ୟାରେ ଭାରତୀୟମାନେ ରହୁଛନ୍ତି ତାଙ୍କ ଉପରେ ବିପଦ ରହିଛି ଆଉ ଯଦି ତିକ୍ତତା ବଢ଼ୁଛି ତେବେ ଏ ସଙ୍କଟ ମଧ୍ୟ ବଢ଼ିପାରେ ଆଉ ଇରାନ ଯୁଦ୍ଧରେ ପ୍ରଭାବିତ ହେବ ମଧ୍ୟପ୍ରାଚ୍ୟ ଆଉ ମଧ୍ୟପ୍ରାଚ୍ୟ କହିଲେ ଇରାନ କୁହନ୍ତୁ ସାଉଦି କୁହନ୍ତୁ UAE କୁହନ୍ତୁ କତାର କୁହନ୍ତୁ ଏସବୁ ଦେଶରେ ପାଖାପାଖି 90 ଲକ୍ଷ ଲୋକ ରହୁଛନ୍ତି ଅର୍ଥାତ୍ 90 ଲକ୍ଷ ଭାରତୀୟ ରହୁଛନ୍ତି
जो मैंने कि रेमिटेंस पठाई था भारत को आदि युद्ध बढ़ुच्च तेज ये 90 लक्ष लोक प्रभावित होवार आशंका रोचे कहीं एम रोजगार हर पारती प्लस जीवन प्रति गोटे विपदर आशंका करी 90 लक्ष लोक रोजगार हरइबे तेज सुनिश्चित भाव यार एक बड़ प्रभाव भारत उपर पड़े तेनालीराम बर्तमान चिंता प्रकट कर प्रवासी भारतीय को लेकिन गोटे आशंका कर तृतीय हूँ चतुर्थ हूँ आमदानी और रप्तानी यहाँ भी गोटे बड़ प्रभाव पड़ पे कमी जदि तिक्तता बढ़ुच्च विश्व व्यापार पूरापूरी भाव प्रभावित होता है कहीं आमदानी और रप्तानी गुरुतर प्रभाव हम कहीं जंत्रपाति कहतु औषध कहतु अन्य सामग्री ए सब भारत रप्तानी करें केवल जे तैल सह विभिन्न सामग्री भारत आमदानी भी कै रप्तानी भी कै आदि लोहित सगर देखिए जिनस नेवा कष्टर हो तेज सुनिश्चित भाव ये समग्र जिनसर दाम बढ़ टी आपको मैप मध्यम बुझा ये देखू जदि भारत ये रूट देखिए लोहित सगर देखिए कौन से जिनपत को आम नवा करूँ बा आमदानी रप्तानी करदी भारत गोटे जहाज ये लोहित सगर देखिए ये हूँ यूरोप यूरोप को पहुँचाप चाहिए कि आमेरिका को पहुँचाप चाहिए तेज तार सबुठ छोट बा कहीपर जो सर्टकट हूँ जे सी कौन कर भारत ना ये जहाज बाहर ये जो रही बाबल मंडाव स्ट्रेट जहाँ कि यमेन तले रही लोहित सगर देखिए से कौटी की जी ना स्वेज कैनाल देखिए भूमध्य सगर में पहुँचव आ भूमध्य सगर रू यूरोप कहतु कि गिब्राल्टर देखिए सेपटे आमेरिका कहतु ए समस्त जगार पहुँची थाए कि जदि यच्य अंचल ही गोटे अशांति बढ़ी रिक्तता बढ़ी रेब सुनिश्चित भाव ये लोहित सगर जो रूट रही जो रास्ता रही ये प्रभावित हम कहीं आगर मत देखी यमेन में जो हुति विद्रोह मैंने रही लोहित सगर को सब डिस्टर्ब करता जो कि जदि ए रास्ता बाधाप्राप्त हुए किंबा आउ गोटे रही कहना ईरान ये रही ईरान पाखे जो स्ट्रेट अफ हरमुज रही जहाँ कि गल्फ अफ ओमान और गल्फ अफ पर्सियन गल्फ को जोड़ू से जगह भी प्रभावित हो पाए और जो कि कहूँ जदि ए जगह दुईट प्रभावित हो तेज भारत जदि तार कौन जिनस यूरोप रु भारत को आने को थी तेज से ए रास्ता न बाचिक अर्थात स्वेज कैनाल लोहित सगर तापर भारत न आसिक भाव में बुली बुली अर्थात आफ्रिकार केप गुढ़ आसवाक पड़ो जो कि खर्च अधिक हम आदि जहाज खर्च व तेलर अधिक खर्च पड़ो तेज जो सामग्री आमदानी रप्तानी होर दर बढ़ तो ये गोटे चिंता रही जो ट्रेड रूट रही सीए बाधाप्राप्त हो पाए ये हूँ आउ गोटे दिग तापर आउ गोटे बड़ कथा हूँ जो आईमा कॉरिडोर कथा कह आईमा कॉरिडोर कौन ना इंडिया मिडिल ईस्ट यूरोप इकोनॉमिकल कॉरिडोर जहाँ कि भारत गोटे बहुत बड़ आकांक्षी प्रकल्प जहाँ G20 बैठक में या घोषणा कर भारत ये प्रपोजाल आनी आमेरिका या समर्थन करा गोटे बड़ प्रश्नवाची सृष्टि तेज से आईमेक प्रोजेक्ट कौन ताकि सर्टर देखीदे ये देखो भारत G20 सम्मेलन में गोटे आईमेक प्रोजेक्टर गोटे कल्पना करता किपर ना जदि कौन जहाज व कौन जिनस भारत यूरोप को पहुँचवाक थी तेज सर्टकट यही रास्ता को बछा जा कौ रास्ता ना भारत गोटे जहाज बाहर यूएई में पहुँच यूएई रु रेल जगे से जिनस को लेकिन इज्राइल हाइफा बंदर में पहुँचा जा हाइफा बंदर पुणी जहाज देखिए यूरोप पर्यंत पहुंचे दिया जाए अर्थात ये हूँ गोटे सर्टेस्ट रूट आईमा कॉरिडोर कहीं आम पूर्व कौन करुले ना भारत जमी मुझे देखुली टी आगू लोहित सगर देखिए लोहित सगर भूमध्य सगर भूमध्य सगर आमको जीवाक पड़ूगा कि बर्तमान कौन ये आईमा कॉरिडोर हम सीधा सड़क भाव भारत यूएई यूएई साउदी इज्राइल हाइफा बंदर तापर सीधा यूरोप किंतु ये जो प्रकल्प कथा कहा आईमा कॉरिडोर कथा कहा ये जो आकांक्षी प्रोजेक्ट रही भारत ये बाधाप्राप्त हो पाए तो ये जो 4-5 दिग अच्छे किपर भाव में शेयर मार्केट कहतु तैल दर वृद्धि कहतु आईमा कॉरिडोर कहतु कि जो ट्रेड रूट रही आमदानी और रप्तानी कहतु ये समस्त जिनस प्रभावित हो पाए कि प्रज्ञा यहीटा जानापी चाहिए जितेबाला इस्राएल और ईरान भितर युद्ध चली जदिव अगर राष्ट्रगुड़िक सीधा सीधा आसी ना बर्तमान समय इस्राएल ईरान युद्ध प्रभावित युद्ध चलिए यह प्रभावित हम ना जदि सबू राष्ट्र ओल्लैबे अधिक प्रभावित हम देखो बर्तमान इस्राएल समर्थन में आमेरिका रही आदि मुझे ईरान क्या कहि तेज ईरान समर्थन में मध्य अनेक मुस्लिम बहुत देश गुड़िक अच्छा कहीं आमेरिका आरंभ ही जो आक्रमण ईरान बर्तमान इस्राएल उपर कर सीवियर कन्सिक्वेन्सेस हम तेनाली तो गोटेपटे आमेरिका समर्थन जनावी अपरपक्ष ईरान जो मुस्लिम बहुत देश गुड़िक अच्छा से आगक समर्थन जन पारती आती है रशिया डायरेक्टली इनवल्व हो पाए तो दुईट जिन महाशक्ति जो गुड़िक रही मैंने विश्वर से भाग भाग हो पारती जदिओ भारत कौन देशर पक्ष न नहीं कि निरपेक्ष रथापि भारत प्रभावित हो जमी कहूँ सब दिग्विक विषय में कहीं भारत सब शांतिर रास्ता को बाछी थाए युद्ध नुहे कि निरपेक्ष रहा भारत कष्टसाध्य हो पड़ कहीं उभय देश सहित भारत संपर्क भल
किंतु केते दिन पर्यंत भारत निरपेक्ष रही पारिबो सेनेकी मध्य गोटे बड़ आशंका किंतु प्रज्ञा साधारणतः साउदी अरब रो भूमिका कौन रहूची ईरान क्षेत्र रे वर्तमान पर्यंत साउदी अरब आम जब आरंभ देखा जब हमास और इज्राइल युद्ध है से साउदी अरब कौन भाव में सीधा सड़क भाव इनवल्व होगा चाहूना से सब युद्ध निजक दूरे रखुच्छी जदिव मुसलिम बहुत देश भाव चाप पड़ू से सामना को आसिकी ईरान को समर्थन जनाओ तथापि आज पर्यंत आम देखु इज्राइल स्टांस से भाव कौन भाव क्लीयर ना कि से सीधा सड़क भाव में आसिकी ईरान समर्थन कहूँ हिजबुल्ला कहतु हमास कहतु एम कौन समर्थन एम सैड से नहीं ना सी गोटे प्रकार चुप रहा बस चेस्टा करगक देखा मिल पाए साउदी ए युद्ध को न पाए कि कथा उठू जितेबाला ईरान आटाक कर सारी परवर्त समय इस्राएल आटाक करने से रणनीति प्रस्तुत कर सारी आईडीएफ संपूर्ण भाव प्रस्तुत अच्छी इस्राएल जो आटाक कर ईरान रो कौ जगह आटाक कर विशेषकर क्या देखु वर्तमान आशंका करा जे ईरान ने जो तैलकूप गुड़िक अच्छी कहीं ईरान ने अनेक सारा तैलकूप जरिया तैल कारबार होता है तो ये जो तैलकूप गुड़िक रही है वर्तमान इज्राइल टार्गेट करा चाहिए कहीं ईरान गोटे मेजर इकोनोमी जो बुस्ट मिलता है से तैल रू मिलता है और जदि इज्राएल से तैलकूप गुड़िक ही नष्ट करदे ध्वंस कर दिए तेब अर्थनैतिक उपाय ध्वस्त कर और से वर्तमान अनेक सारा रिपोर्ट प्रकाश पाँच इज्राएल प्लान करुच्ची योजना करुच्ची आक्रमण करने इज्राएल जो मेजर तैलकूप जिते मध्यप्राच्य युद्ध चली समस्त नजर रही भारत उपर भारत जदिव वर्तमान सुधा निरपेक्ष रही आसी कि विश्व बजारे कौन कौन प्रभाव पड़े से संपर्क में अधिक आलोचना करुते तथ्य सहित बुझाऊ मो सहयोगी प्रज्ञा बहुत धन्यवाद प्रज्ञा कि दर्शक बंधु जहाँ आम आलोचना करुच्छू जे इस्राएल वर्तमान मौका खोजुच्ची तारी भितर से पूरा प्रस्तुति आरंभ कर सारी आईडीएफ प्रस्तुति आरंभ कर सारी जो कथा कहता ग्राउंड ऑपरेशन अर्थात ग्राउंड ऑपरेशन ठू आहुरी अधिक केमिति आटाक करा जीवो ईरान रो कौ कौ अंचल रे आटाक करा जीवो जोंठी तैल डिप रही सेठारे मध्य आटाक करा जाई पारे बोली ए सब ए संपर्क में तथ्य आसी पहुंचुची किंतु वर्तमान समय बड़ कथा होची जे इज्राएल ईरान जेतेबेले गतकाली राति रे 200 पाखापाखि मिसाइल आटाक करथिला जहां आपण टीवी स्क्रीन रे देखुचंती जहां बिंदु बिंदु तारा आकार में देखा जाउची तहा मिसाइल छाड़ीथिला ईरान एवं परवर्ती समय रे इस्राएल रो विभिन्न स्थान रे ए मिसाइल पड़ीबा परे अनेक क्षयक्षति होइथिबा सूचना आसी पहुंचुची किंतु ईरान जहां दाबी करुची जे आमर 90% मिसाइल वर्तमान समय रे सफल होइची किंतु ताकू से दाबी को खंडन करुची इस्राएल इस्राएल कहिछि जे आयरन डोम साहाज्य रे आमे अधारु अधिक मिसाइल को नष्ट करिछु आपण टीवी स्क्रीन रे जो चित्र गुड़िक आम रखिछु इस्राएल उपरे ईरान रो बड़ हमला ईरान रो हमला गोटे पटे चित्र रखाई जाइछि बदला नेबो इस्राएल एवं तार मीटिंग मध्य चली बैठक मध्य चली अंपटे रखिचु यूएन रे बैठक जरूरी बैठक मध्य बसीला जातिस मिलित जातिसंघ रे जो बैठक बसीला सेमिति शांति रक्षा रक्षा करप्रेक्ष्य गुरुत्व दि जाएगी अंपटे देखाऊ इस्राएल सह आमेरिका आमेरिका वर्तमान समय इस्राएल सहित अच्छी से कड़ाकड़ी चेतावनी देती जे आमे मध्य केमिति इस्राएल को सबकि सहायता करूँ इस्राएल रो जो सीमा रही से सीमारे मध्य आमेरिका सैन्य माने मुतयन अच्छा आपन को टीवी स्क्रीन रे जो चित्र गुड़िक देखाऊ ये हूँ मात्र 24 घंटा भितर चित्र अर्थात गतकाली राति रे जेतेबेले ईरान मिसाइल आटाक कला मिसाइल आटाक परवर्ती समय सबुटी हईचई सृष्टि हो जाता विश्व में मध्य हईचई सृष्टि हो जाता और लेबान ईरान रे जेतेबेले हमला होता गोटे पटे चित्र रखुचु जहाँ टीवी स्क्रीन आपन देखुचंती अन्यपटे यूएन रे जेतेबेले जरूरी बैठक बसीला से शांति पाई गोटे आलोचना कर आमे जहाँ देखु आपन को ईरान इस्राएल मुहांमुही ये दुईट देश वर्तमान मुहांमुही होती तारी भितर हेबो कि तृतीय विश्वयुद्ध एवं विश्वयुद्ध तृतीय विश्वयुद्ध कथा ये आसुची कहीं गोटे पटे मुस्लिम बहुल राष्ट्र माने ईरान सपक्षे अच्छा आतंकी संगठन माने ईरान सपक्षे अच्छा अन्य पटे आमेरिका ब्रिटेन ये सबु राष्ट्रगुड़िक इस्राएल सपोर्ट रे अच्छी इस्राएल को आपड़ पूर्वर मध्य जानते हैं 2000 मसीहा कहतु 2006 मसीहा कहतु विभिन्न समय ईरान सहित मुकाबला कर इस्राएल किसी मात्र क्षति सही किंतु वर्तमान समय तृतीय झटका नवापाई चाहूना इस्राएल कहीं इस्राएल वर्तमान समय गोटे मौका खोजुची जितेबाला ईरान रो अर्थात जो आतंकी संगठन रो टॉप लीडर मान हत्या करागला परवर्ती समय ईरान ए बदला नवापाई चेष्टा करा राति से तार बदला नहीं जाइए 200 मिसाइल आटाक कर तृतीय विश्वयुद्ध कहीं हम बोली प्रश्न जितेबाला आसूँ कहीं ईरान इस्राएल मुहांमुही स्थित जितेबाला अच्छा आतंकी संगठन गुड़िक ईरान सपक्ष में अच्छा तारी भितर आग को स्थित परिस्थिति कौन सब मोड़ नजर रवश्यकता रही।